दोस्तों, हमारे चैनल ज्ञान भंडार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जानेंगे सर्दी खांसी की दवा लेते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। लेकिन दोस्तों, इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल में जो बेल आइकन है उस पर प्लीज क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। सर्दी के मौसम में बच्चे हो या बूढ़े सभी सर्दी जुकाम और कफ से परेशान रहते हैं। इस मौसम में होने वाले बदलाव के कारण वातावरण में मौजूद वायरस भी काफी तेजी से सक्रिय हो जाते हैं, जिससे ये दिक्कत बढ़ जाती है। खांसी जुकाम के साथ बदन दर्द भी एक आम बात है, लेकिन अगर आप इनसे छुटकारा पाना चाहते हैं तो सर्दी खांसी की दवाइयाँ लेते समय जरूरी बातों की तरफ ध्यान देना न भूलें। सबसे बड़ी गलती दवा की एक्सपायरी डेट न पढ़ना। किसी भी हादसे से बचने के लिए आपको सबसे पहले मेडिकल में मिलने वाली इस तरह की दवाइयों का लेबल जरूर देखना चाहिए। इसके बाद सबसे पहला काम करें कि इंस्ट्रक्शंस को पढ़ें और उसका पालन करें। एक ही समय में दो दवाएं एक साथ न लें। अगर दवा की दो खुराक लेने के बाद भी कोई फर्क ना पड़े तो डॉक्टर से संपर्क करें। जितना डोज बताया गया है उतना ही डोज लें। दवा का इस्तेमाल करने के लिए कप या किसी चम्मच का उपयोग लें जो कि दवा के साथ ही मिलते हैं, क्योंकि दवा की मात्रा ज्यादा देने पर जरूरत से ज्यादा नींद आएगी। ओवरडोज होने पर ये नुकसान भी हो सकता है। उल्टी, जी मिचलाना, धुंधला दिखाई देना, बुखार, दिल की धड़कन का अनियमित होना, उच्च रक्तचाप, पेट खराब होना आदि। अगर इनकी दवाइयों को शराब या अन्य दवाओं के साथ लिया जाता है तो मौत भी हो सकती है। दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि हम आपके लिए ऐसे ही अच्छे वीडियो लाते रहे। धन्यवाद।